तो गाइस वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। आज मैं ओजी का एक एसी लगाने आ चुका हूँ। एसी लगाते लगाते देखा तो इसका हेडर जो है बाहर साइड घुमाना पड़ा। आप लोग कमेंट करके बताना क्या ये राइट है, इलीगल है कि लीगल है, हेडर घुमाना चाहिए कि नहीं घुमाना चाहिए, क्योंकि लोकेशन कुछ इस यहाँ पे ऐसा था। और इसका जो आउटडोर है ये दूसरे वाले का है, ये हमारा ये है आउटडोर। और इसके सामने ऐसा पट्टी लगा हुआ था, इसको हमने काट दिया। गाइस कमेंट करके बताना क्या ये मैंने सही करा गलत करा। यहाँ पे भी अगर लगाता तो भी इधर आता, वहाँ पे लगाता तो कस्टमर की 5-10 फीट एक्स्ट्रा जा रही थी, इसके लिए वहाँ पे नहीं लगाया। और सभी जगह ये कटा हुआ ये। तो फटाफट वीडियो को लाइक करें, फॉलो करें, सब्सक्राइब करें।